हेलो एवरीवन, मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मोदी केयर के टी ट्री ऑयल के बारे में। मोदी केयर का टी ट्री ऑयल है। इसमें आपको पता है बच्चों के सीने में कफ जम जाता है, खड़-खड़ की आवाज़ आती है, उनको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, ठीक है? वो रात भर सो नहीं पाते हैं। हम भाप लगवाने जाते हैं, रोज़ डॉक्टरों के लेके जाते हैं, तो आपको कहीं न कहीं आपको पता ही है ये बात तो कि डॉक्टरों के दवाइयाँ देने से भी बच्चों की सेहत बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है ना? तो इस वज़ह से ये मोदी केयर का टी ट्री ऑयल है। इसको क्या करना है, इसको कोकोनट ऑयल में आपको 2 से 3 बूँद मिलानी है। एक इतने से कोकोनट ऑयल में 2 से 3 बूँद मिलानी है। बच्चे के सिर पे, सीने पे, पैरों पे, यहाँ पे, है ना? और अगर बच्चा मुँह में उँगली लेता है तो यहाँ मत लगाना, वरना सब जगह सीने में, कान के पीछे, यहाँ पे, पैरों में मालिश कर देना। कफ एकदम निकल जाएगा, बच्चे को अच्छे से सांस लेके आप डेली मालिश करिए, बहुत अच्छा है। अगर आप लेना चाहते हो तो नंबर है, आप मुझे